देखिए भाई, कितना जोर से ये पवन दे रहा है। ये बारिश आ रही है। अभी हम लोग उड़ीसा से हुए। यहाँ पे बहुत जब आफ्टरनून आ जाएगा बहुत तेज़ी से पवन बहता है, उसके साथ बारिश आता है। एक बार स्काई को देख लीजिए, पूरा ब्लैकी है। यहाँ पे बहुत ही तेज से हवा दे रही है और कुछ ही देर में बारिश होने वाला है। यहाँ पे जो उड़ीसा है वहाँ पे जो क्लाइमेट है वो बहुत ही अच्छा है। लोग यहाँ से रहने पसंद करते हैं क्योंकि यहाँ एवरी आफ्टरनून में थोड़ा बहुत बारिश हो जाता है। इस तरह की जो पानीपत है उड़ीसा की है। देखिए, मैं आपको कैमरा टर्न करके दिखा देता हूँ कैसा है वो। हर तरफ आकाश की हर तरफ काला बादल छाया हुआ है। अब एक बार देख लीजिए अच्छे से। मैं थोड़ा कैमरा घुमा के आप लोगों को दिखा रहा हूँ। देखिए, हर तरफ स्काई की चारों तरफ केवल बादल ही बादल, वो काला बादल है। तो इसका संकेत है कुछ ही देर में पवन को देखिए खेल के पीछे से ले रहे हैं। पवन बहुत ही सुकून देने वाली पवन है क्योंकि काफ़ी गर्मी लग रहा था। ये पवन हमको बहुत ही शांति ही देगा। इस तरह की वीडियो देखने के लिए पहले तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए क्योंकि इस तरह की वीडियो, नेचुरल क्लाइमेट की वीडियो, इंडियन फॉन्स इस चैनल का नाम है, आप लोगों के पास में आनता रहूँगा। फिलहाल इस क्लाइमेट को देखिए और मान भर के एंजॉय करिए। देखिए कितनी जोर से ये जो पवन दे रहा है, इस वृक्षों को देखिए, ट्री को कितना जोर से दे रहा है।